आज हम सीखेंगे इंग्लिश लेटर ए के बारे में। ए इंग्लिश का पहला लेटर है, फर्स्ट लेटर है, ठीक है। इसकी कुल 9 आवाजें हैं, यानी हम 9 तरीके से ए की आवाज निकाल सकते हैं। और ये कभी-कभी साइलेंट भी होता है, यानी लफ्ज के अंदर इसकी आवाज नहीं निकाली जाती, लेकिन ये वहां पर मौजूद होता है। तो चलें ए की आवाजें सीखते हैं। पहली आवाज है ए। ए। ये वो आवाज है जो बचपन में सबसे पहले सिखाई जाती है। ए, जैसे कि एप्पल। एप्पल। एप्पल यानी सेब। चले कुछ लफ्ज बोलते हैं। एप्पल। आप भी लफ्ज को देखें, सुने और फिर दोहराएं। एप्पल। ब्लैक। ब्लैक यानी काला। फैन। फैन। फैन यानी पंखा। एक्चुअली। एक्चुअली। एक्चुअली यानी दर हकीकत। ट्रैक। ट्रैक। ट्रैक यानी रास्ता। कैट। कैट। कैट यानी बिल्ली। अब ये जुमला बोलें। The fat cat sat on a black mat. यानी एक मोटी बिल्ली एक काली दरी पर बैठी। आप भी दोहराएं। The fat cat sat on a black mat. ठीक है। अगर ए के अलावा बाकी आवाजें सीखनी हैं तो ऊपर लिंक में दी गई वीडियो पर क्लिक करें और इंग्लिश की तमाम 44 आवाजें सीखें। चलें ए की अगली आवाज देखते हैं। ए की दूसरी आवाज है आ। आ। ये वो आवाज है जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर कहता है ना आ करें, ताकि वो गला अच्छे से चेक कर सके। तो ये वो वाली आवाज है आ। जैसे कि लफ्ज आर्मी में। आर्मी। आर्मी। चलें इस आवाज से और लफ्ज भी देखते हैं। फादर। आप भी देखें, सुने और दोहराएं। फादर। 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 फादर यानी वालिद। हाफ। हाफ। हाफ यानी आधा। फार्म।
फार्म। फार्म यानी खेत। स्टार्ट। स्टार्ट। स्टार्ट यानी आगाज या शुरू। खा। खा। खा यानी गाड़ी। था। था। था यानी तारकोल। अब आप ये जुमला बोलें। देखें, सुने और दोहराएं। Oh father, don't park your car near the spa. आप भी दोहराएं। Oh father, don't park your car near the spa. यानी अब्बू अपनी गाड़ी को स्पा के पास ना लगाएं। ए की अगली आवाज है अ। अ। ये बहुत छोटी सी आवाज होती है, इसको कहते हैं श्व साउंड, और ये इंग्लिश में बहुत ज्यादा आती है। अ जैसे कि ago, ago। चले कुछ लफ्ज देखते हैं। आप भी देखें, सुने और दोहराएं। again, again। again यानी दोबारा। along, along। along यानी साथ में। about, about। about यानी बारे में। postman, postman। postman यानी डाकिया। इसको postman नहीं बोलना, postman। banana, banana। banana यानी केला। Canada, Canada। ये एक मुल्क का नाम है। अब आपने इंग्लिश में ये बहुत ज़्यादा बोला होगा अ। इसको कभी आ बोलते हैं, कभी ए बोलते हैं, लेकिन ये असल में होता है अ। और इसी तरह बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला एक और लफ्ज़ है अन। अन। इसको एन नहीं बोलना, ये है अन। अ अन। अ अन। चले कुछ और लफ्ज देखते हैं जिनमें अन की आवाज निकलती है, जैसे कि कार्डिगन। कार्डिगन।
आप भी दोहराएं। कार्डिगन, ऑस्ट्रेलियन, ऑस्ट्रेलियन, यानी ऑस्ट्रेलिया का रहने वाला। पॉलिटिशियन, पॉलिटिशियन, यानी सियासतदान। लाइब्रेरियन, लाइब्रेरियन, यानी लाइब्रेरी में काम करने वाला। टेक्नीशियन, टेक्नीशियन, यानी कारीगर। इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रिशियन, यानी बिजली का काम करने वाला। आपने ये पैटर्न देखा कि जब लफ्ज़ों में ए एन या आई ए एन आता है तो ए की आवाज़ अ की निकलती है। ठीक है, चलें ये जुमला बोलें। A lovely postman lived in Canada who ate a banana every day. यानी एक प्यारा पोस्टमैन कनाडा में रहता था जो हर रोज एक केला खाता था। अगली आवाज है ओ। ओ, ये एक लंबी आवाज है। ओ, जैसे कि also, also। चलें कुछ लफ्ज देखते हैं। सो, सो, यानी देखा। water, water, यानी पानी। warm, warm, यानी गरम। lawn, lawn, यानी बागीचा। call, call, यानी बुलाना। hall, hall, यानी बड़ा कमरा। अब आप ये जुमला बोलें। He went to the mall with his friend Paul. He went to the mall with his friend Paul. आप भी दोहराएं। He went to the mall with his friend Paul. यानी वो अपने दोस्त पॉल के साथ मॉल में गया।
ए की अगली आवाज है ओ। ओ जैसे कि वॉट में वॉट। तो चलें कुछ लफ्ज देखते हैं। वॉच, वॉच। वॉच यानी घड़ी। वॉश, वॉश। वॉश यानी धोना। वांट, वांट। वांट यानी ख्वाहिश करना। व्हाट, व्हाट। व्हाट यानी क्या। अब ये जुमला दोहराएं। I wanted to watch a movie. I wanted to watch a movie. यानी मैं एक मूवी देखना चाहता था। ए की अगली आवाज है ए। ए जैसे कि एनी, एनी। अब इस आवाज से कुछ लफ्ज देखते हैं। एनी, एनी यानी कोई भी। मैनी, मैनी यानी बहुत सारे। सेड, सेड यानी कहा। सेज, सेज यानी कहता है। अब ये देखें, इस लफ्ज को अक्सर हम सेज बोलते हैं। ये सेज नहीं है, ये है सेज। अब आप ये जुमला बोलें। I can make anything, said Ahmed. I can make anything, said Ahmed. यानी मैं कोई भी चीज बना सकता हूं, अहमद ने कहा। ए की अगली आवाज है ए। ए जैसे कि विलेज में, विलेज। चलें इस आवाज से कुछ लफ्ज देखते हैं। मैसेज, मैसेज यानी पैगाम। postage, postage यानी डाक। pilgrimage, pilgrimage यानी हज। private, private यानी पोशीदा। climate, climate यानी माहौल। legitimate, legitimate यानी दुरुस्त।
अब ये जुमला बोलें। The message about postage was sent to the village. The message about postage was sent to the village. यानी डाक के बारे में पैगाम गांव को भेजा गया। ए की अगली आवाज है ए। ये एक डिप्थोंग है, यानी दो आवाजों को मिलाकर बनती है, ए और अ। इन दोनों को मिलाकर बोलें तो आवाज बनती है ए। डिप्थोंग्स के बारे में मजीद जानने के लिए ऊपर लिंक में दी गई वीडियो पर क्लिक करें। ए की आवाज से ए यानी हवा। चलें कुछ और लफ्ज देखते हैं। शेयर यानी कि हिस्सा। केयर यानी एहतियात। स्टेयर यानी घूरना। स्पेयर यानी इजाफी। रेयर यानी नायाब। प्रिपेयर यानी तैयार करना। अब आप ये जुमला बोलें। I had my share in a rare cause. I had my share in a rare cause. आप भी दोहराएं। I had my share in a rare cause. ए की अगली आवाज है ए। ये वैसे ही है जैसे हम लेटर ए को बोलते हैं। ए जैसे कि एबल यानी काबिल। चलें कुछ और लफ्ज देखते हैं। आप भी देखें, सुने और दोहराएं। डे यानी दिन। वे यानी रास्ता या तरीका। स्टे यानी रुकना। टेबल यानी मेज। पेपर यानी कागज। टेस्ट यानी जायका। अब ये जुमला बोलें। Go this way to the table. Go this way to the table. आप भी दोहराएं। Go this way to the table.
इस तरफ से मेज तक जाएं। अच्छा, कभी कभी एक ही आवाज नहीं भी निकलती, यानी 9 आवाजें तो हमने सीख ली हैं, लेकिन कभी कभी लफ्जों में ए साइलेंट हो जाता है और इसकी आवाज नहीं निकाली जाती। जैसे कि ये लफ्ज हैं बेसिकली, यानी बुनियादी तौर पर। बेसिकली, ऑटोमेटिकली, ऑटोमेटिकली, सेपरेटली, सेपरेटली। इसको सेपरेटली नहीं बोलना, सेपरेटली। टिपिकली, टिपिकली, यानी आम तौर पर। टिपिकली। अब आप कोशिश करके ये कुछ आवाजें पहचाने। इस लफ्ज में ए की कौन सी आवाज है? ये है ए, फ्लेवर, फ्लेवर। इस लफ्ज में ए की कौन सी आवाज है? आ, फैशन, फैशन। इस लफ्ज में ए की कौन सी आवाज है? ए, ए, यानी रेडियो, रेडियो। इस लफ्ज में ए की कौन सी आवाज है? ए, यानी says, says। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको आने वाली नई वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलें, मिलते हैं अगली वीडियो में।